आज हम आपको दिखाते हैं एक स्पिनर कैसे चलाएं। देखिए ये हिस्सा होता है स्पिनर का, तो यहाँ से ऐसे करके पकड़ना होता है। आपको दिख रहा है ऐसे करके करते हैं तो ये घूमने लगता है। इसके अंदर एक बेरिंग नाम की चीज़ होती है जो आपको कभी नहीं पता चलेगी। चलिए आप, और अगर हम शुरू करेंगे तो रुक जाएगा। और ये आप पहले एक बार से जानिए, अगर आपने ये निकाल दिए तो बिल्कुल हल्का हो जाएगा। अगर आप ये लगे रहने देंगे तो बिल्कुल भारी रहेगा। देखिए ये चीज़ जो ये भी घूमती है, दिख रही है आपको घूमती है। हम ये